दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं करप्टेड मेमोरी कार्ड के बारे में। अक्सर ये देखा जाता है कि हमारे मोबाइल का एंड्रॉयड सेट का जो मेमोरी कार्ड है वो मेमोरी कार्ड खराब हो जाती है, करप्ट हो जाती है और कोई फाइल कॉपी नहीं हो पाती है। तो ऐसे में मेमोरी कार्ड का सारा फाइल करप्ट नहीं होती है, कुछ फाइल करप्ट हो जाती है जिसके कारण कोई फाइल कॉपी नहीं होती है। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे करप्टेड मेमोरी कार्ड को रिपेयर किया जाता है, उसको कैसे ठीक किया जाता है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ, आप देख रहे हैं टेक्नोबीज इंडिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग माई कंप्यूटर पे जाएंगे और अपना मेमोरी कार्ड ओपन करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए मेमोरी कार्ड ओपन नहीं हो रहा है, तो अभी हम लोग स्टार्ट में जाएंगे और टाइप करेंगे CMD। उसके बाद CMD के ऊपर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कीजिए, तो ये पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप टाइप कीजिए डिस्क पार्ट और एंटर मारिए। एंटर मारने के बाद आपका डिस्क पार्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे लिस्ट स्पेस डिस्क और एंटर मारेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो डिस्क दिखाई दे रहा है, ऊपर का मेरा कंप्यूटर का हार्ड डिस्क है, नीचे का करप्टेड मेमोरी कार्ड है। तो सही डिस्क चुनना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो मेरा डिस्क है डिस्क 1, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा सिलेक्ट स्पेस डिस्क 1 स्पेस डाल के 1 एंटर मारने के बाद डिस्क 1 इज नाउ सिलेक्टेड डिस्क आ गया है। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे क्लीन और एंटर मारेंगे। एंटर मारने के बाद देखिए डिस्क क्लीन हो चुका है। अभी हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे पेज को थोड़ा नीचे कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे क्रिएट स्पेस पार्टीशन स्पेस प्राइमरी और एंटर मारेंगे। एंटर मारने के बाद देखिए सक्सेडेड हो गया है। अभी हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे एक्टिव और एंटर मारेंगे। एंटर मारने के बाद देखिए नीचे ऑप्शन आ रहा है डिस्क पार्ट मार्क द करेंट पार्टीशन एज एक्टिव। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे सिलेक्ट पार्टीशन स्पेस 1, क्योंकि हम लोगों का डिस्क 1 था, और एंटर मारेंगे। एंटर मारने के बाद यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे फॉर्मेट स्पेस FS मतलब फाइल सिस्टम इक्वल टू स्पेस फैट 32, क्योंकि मेमोरी कार्ड का हमेशा फैट 32 ही होता है। तो देखिए फॉर्मेट स्टार्ट हो गया है। अभी 20 से 40 मिनट टाइम लगेंगे, तो मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। तो देखिए आखिरकार ये फॉर्मेट कंप्लीट हो चुका है। डिस्क पार्ट सक्सेसफुली फॉर्मेटेड द वॉल्यूम दिखा रहा है। तो अभी हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे एग्जिट। यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे एग्जिट और एंटर दबाएंगे। अभी इस पॉपअप विंडो को हम लोग क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद माई कंप्यूटर पे चलते हैं।
तो माई कंप्यूटर पे चलने के बाद देखिए हम लोगों का मेमोरी कार्ड फॉर्मेट हो चुका है, सक्सेसफुली ओपन भी हो गया है। अभी हम लोग कुछ म्यूज़िक फाइल कॉपी करके पेस्ट करके टेस्ट कर लेते हैं। तो चलते हैं म्यूज़िक फाइल पे। यहाँ पे मेरा MP3 फाइल है, यहाँ से मैंने 3 फाइल सिलेक्ट कर लिया, कॉपी करके हम लोगों ने डाल दिया मेमोरी कार्ड पे, पेस्ट। तो देखिए पेस्ट हो रहा है, तो देखिए हो गया। तो दोस्तों इस तरह हम अपने कोरप्टेड मेमोरी कार्ड को बड़े ही इजीली रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।